शाम को जब मैं सभी कबूतरों को छोड़कर छत पर बैठा था तो मुझे एक कबूतर हमारी छत के करीब उड़ता दिखाई दिया। पहले तो ये हमारी छत पर बैठने ही वाला था, पर अचानक से ये डरकर थोड़ी ऊंचाइयों पर उड़ने लग गया। पर उम्मीद तो मुझे अभी भी थी कि ये हमारी छत पर जरूर बैठेगा, पर ये नीचे आने की बजाय ऊंचाइयों पर उड़ता चला गया और धीरे धीरे बादलों के बीच गायब हो गया। पर जब मैं अगले दिन छत पर गया तो वही कबूतर हमारे पास वाली छत पर बैठने की कोशिश करता हुआ दिखाई दिया, पर हमारी छत की ओर नहीं आया। फिर जब मैं सभी कबूतर बंद करके नीचे आया तो मुझे वही कबूतर हमारे सामने वाली छत पर बैठा दिखा। तो मैं भागकर छत पर गया और जल्दी से लॉफ्ट से कुछ कबूतर निकालने लग गया जिनके पर कटे हुए हैं, और कबूतर निकालते ही वो नया कबूतर भी हमारी छत पर आकर बैठ गया। मैं भी धीरे धीरे लग गया इसे लॉफ्ट के अंदर करने। हम इसे पकड़ पाएंगे या नहीं नेक्स्ट पार्ट में देखना। तब तक के लिए लाइक सब्सक्राइब कर लेना।